वालेकुम दोस्तों, ये देखो स्नेकेड फिशिंग के लिए आए थे तो हमको ये बत्तख का बच्चा मिला है छोटा सा। इधर ये बेशरम के अंदर इधर फंसा हुआ था यहीं पे, तो हमने देखा, इसको रेस्क्यू किया। अभी इसको हम रिलीज़ करेंगे। ठीक है, जाओ बेटा, जा रहा है, आप देख सकते हो। इधर जाओ, अंदर जाओ, इधर चला जाओ अंदर। बाय दोस्तों, ऐसे मिले तो ज़रूर रेस्क्यू करके इनको बचाना चाहिए। ठीक है।